यहाँ पर हमारा वीडियो को देखिए और इस तरीके से जो डिमा हसाओ का हालत ऐसे हो गया और यहाँ पर लैंडस्लाइड भी होने वाला ही लगता है। ऐसा हो गया पूरा घरों पर इतनी हालत ऐसे हालात है देखिए जी। और यहाँ पर डिमा हसाओ में आखिर क्या हुआ जो इस 4 दिनों के अंदर लगातार बारिश हो रही है और बड़ी बड़ी नदी में कितनी पानी तेज़ी से हो सकता है और छोटा ड्रेन है ये, ड्रेन पर इतनी तेज़ी पानी जाती है और इस तरीके से हम लोग ज़िंदगी जीना पड़ता है। हालत इतनी परिस्थिति इतनी ख़राब हो गया तो हम लोगों का जीना हरामी कर दिया ये बारिश।